जी आज आपको ये भी दिखाएंगे जहाज़ के साथ जो गैलरी अटैच की जाती है वो कैसे की जाती है। ये ऊपर लग रही है वीआईपी जो होते हैं बिज़नेस क्लास के पैसेंजर्स उनके लिए, और एक नीचे लगेगी उनके लिए जो इकोनॉमी क्लास के पैसेंजर्स हैं। ये A380 जो है एयर बस है जो पैसेंजर्स प्लेन में सबसे बड़ा जहाज़ होता है। मैं इस टाइम जद्दा एयरपोर्ट पे मौजूद हूँ। जी ऊपर तकरीबन गैलरी जो है वो अटैच कर दी गई है, बल्कि बस होने लगी है। ये गैलरी अटैच कर दी गई है।